हे गाइस, वेलकम बैक टू मुस्कान इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आज की वीडियो होने वाली है थोड़ी सी वीआईपी के प्रोडक्ट जो हम लेकर आए हैं वो भी है बिल्कुल वीआईपी किस्म का। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह है सैमसंग का रेफ्रिजरेटर जो है 5 स्टार पावर रेटिंग के साथ में, जिसकी कैपेसिटी है 255 लीटर्स। फ्रीज पर थोड़े थोड़े स्पॉट्स है डाउन की साइड पे जो कि आपको देखने को मिल जाएंगे साफ। और फ्रीज की इंटरनल कंडीशन मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रीज की इंटरनल कंडीशन आप देख सकते हैं। फ्रीज अंदर से भी बिल्कुल फ्रेश है, फ्रीज किसी जगह से डैमेज नहीं है, फ्रीज की सारी एसेसरीज अवेलेबल है। तो दोस्तों बात की जाए इस फ्रीज के प्राइस की, तो इस फ्रीज का प्राइस रहेगा 8500 रुपीज, जो कि बिल्कुल नेगोशिएबल नहीं रहेगा, बिल्कुल फिक्स प्राइस है। अगर आपको प्रोडक्ट पसंद आता हो तो हमारे शॉप पर विजिट कीजिए या हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए मुस्कान इलेक्ट्रॉनिक्स पर। थैंक यू।